बता दे मेरे को, म्याऊं करने के अलावा तेरे पास कोई काम नहीं। बैठे रहो बस म्याऊं करते रहो। कुछ कह रही है, सुन ध्यान रही से है, कुछ सुन समझ तो में रही आ है, रहा समझ तो रही है कि पापा कुछ क्या कह रहे समझ हैं। में आ रहा है? बस बातें करवा लो बस आंखें बचका दो। कह रही समझ गई। आंखें काम अच्छा सुनो, म्याऊं कर दे एक बार, पापा को समझ गई मैं। कुछ नहीं बोलेगी तुम्हारे मेरे बेटे को थोड़ी म्याऊं कर देगी ना, अभी नहीं करेगी, बाद में म्याऊं म्याऊं म्याऊं। सफेद सफेद से आंखें। पहला बच्चा, पापा कुछ कह ले, डर के मारे उधर हो गई।